भाई नीचवा ना। गाइस आज हम कर रहे हैं फिर से रात के माहौल में एक बहुत ही तगड़ा वाला प्रैंक कुछ इस तरह है। बाबा लेटे हैं खटिया पे, हमने वहां पे रख दिया साउंड फिट कर दिया है, हम उस पर निकालेंगे कुत्ते की आवाज। भाव बहुत मजा आएगा वीडियो में। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो खड़ा आ जा। बोला तो बाबा निखा भाई तो रंग कहाँ Dora. Hey, तो रियत मामा नहीं खाया ना। अच्छा ना भाई नहीं करा रहे के ही खपरी में लौड़िया चढ़े भाई नहीं गलंद के कहाँ है अरे कहाँ है तोरी भाई नीचवा ना। भाई नीगलंद के कहाँ है रे भाई नीगलंद हाँ अरे कहाँ भाई